दोस्तों, इस नन्ही बिल्ली के माँ बाप पानी में डूब के मर गए, जिससे यह नन्ही बिल्ली अनाथ हो गई। इसलिए नन्ही बिल्ली अपने छोटे छोटे भाई बहन का पेट भरने के लिए बाजार में मोमो बनाकर ठेले पर बेचती है। फिर सभी गर्मा गर्म मोमो को अपनी साइकिल के टोकरी में रखती है और स्कूल ले जाकर अपने सभी छोटे भाई बहन को खिलाती है। और सारे स्कूल के बच्चे भी गर्मा गर्म स्वादिष्ट मोमो खाते हैं। नन्ही बिल्ली सबको मोमो खिलाती है और बहुत खुश होती है। दोस्तों, अगर आप भी अपने भाई बहनों से बहुत प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपना और अपने भाई बहन का नाम बताओ।